हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग बना रही हूँ मैं सुबह के 7 बजे से। और आज गांव में आई है बारिश। ये देखो आज का मौसम। कल शाम के 3 बजे से लगी है बारिश और रात भर ना बारिश थी, पता है, क्योंकि ना बीच में बहुत गर्मी होने लगी थी और बारिश की भी बहुत ज़रूरत थी हमें। ये देखो आज का मौसम। ये देखो पूरे ना बादल जैसे छा रखे हैं। ये देखो आपको दिखाती हूँ झूम करके। ये देखो कितने बादल बादल जैसे हो गए, क्योंकि बारिश बता रखी है 2-3 दिन तक। मैं देखो एक दिन भी बारिश होती है ना तो पहाड़ों में ठंड होने लग जाता है। ये है मेरा डॉगी। ये देखो, ये रेमो जीते रहो। रेमो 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 मेरा प्यारा अच्छा बच्चा है। ये मेरा बच्चा है। कल इसको ना बाघ ने आंगन से ले गया था। ये पता नहीं कैसे बच गया। फिर मैंने इसको ना नीचे कमरे में बंद किया और हमारे पास तो आ ही नहीं रहा था। इतना डर रहा था, इतना डर रहा था। गाय भैंसों को देख के भी डर रहा था। ये देखो मेरे को बोल रहा है ना, मेरे को पकड़ करिए। नहीं पकड़ी मैं, जाइए यहाँ से। मेरा बच्चा कुचू कुचू बच्चा, ये कुचू कुचू बच्चा, जो कुचू कुचू बच्चा। रेमो देखो इधर, इधर देखो। चलो मैं जा रही हूँ, बाय। गाइस देख ही लिया होगा आपने आज का मौसम। कैसा लगा आपको? यहाँ ऐसे ही होता है पहाड़ों में। इतना अच्छा लगता है जब बारिश आती है ना, बहुत ही अच्छा लगता है, क्योंकि पता नहीं मौसम बहुत अच्छा लगता है। और अब मुझे हो रही है देर, मैं जाती हूँ गाय का दूध निकालने के लिए और उसके बाद मिलते हैं आपको थोड़ी गाइस देखो इतने सारे कपड़े धो रखे हैं, रंग बिरंगी, मस्त लग रहे हैं। और देखो अभी तो नदी में भी हैं। इतने सारे कैसे धो दिए यार इनने। ठंड भी नहीं लगी, वो भी पता है ठंडे पानी से धो रखे हैं नदी में।